الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم المرأة عورة إذا خرجت استشرفها الشيطان وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال الله تعالى في شأن حبيبه إجلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورياه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بزرگان ملت عزیزان محترم اللہ جل شأنہ عم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر بے انتہا فخر عظیم عنایت فرمایا۔ محترم بزرگوں اور دوستو، ساری کائنات میں سارے مذاہب کے درمیان اسلام ہی بہتر اور اچھا مذہب اس لیے بھی ہے کہ اسلام کوئی حکم فطرت کے خلاف نہیں دیتا، اور جو بات عین فطرت ہے، فطرت کے مطابق ہے، اس سے انسان کو کبھی محروم نہیں رکھتا۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سے لوگ جو ایک دوسرے مذہب میں پہلے سے تھے، اس مذہب کو چھوڑ کر اسلام میں آئے۔ وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اسلام پر غور کیا تو انہیں محسوس ہوا کہ اسلام فطرت کی طرف انسان کو دعوت دیتا ہے۔ فطرت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے پہلے سے انسان کے اندر اچھے اور برے کی تمیز کو محسوس کرنے کا ایک جذبہ اور ایک صلاحیت رکھا ہے۔ انسان بعض برائیاں کرتا ہے مگر اس کی طبیعت خود اس کو چاہتی نہیں، اس کے دل میں یہ بات کھٹکتی ہے کہ یہ بات اس طرح سے نہیں کرنی چاہیے، یہ کام اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے۔ جیسے شراب ہے، وہ شخص جو شراب پینے والا ہے، اس کو خود معلوم ہے کہ میں ایک برا کام کر رہا ہوں، بری چیز میں پی رہا ہوں، لیکن وہ اپنی عادت سے یا اپنے نفس کی خواہش سے مجبور ہے۔ اس طرح کی جتنی بھی برائیاں ہیں جس کو مذہب اسلام نے روکا ہے، اس کو انسانی عقل، انسانی فطرت، انسانی طبیعت، انسانی جذبہ کبھی بھی قبول نہیں کر سکتا۔
जितनी चीजें हैं, गैर मुस्लिम भी क्यों ना हो जो इस्लाम में नहीं है किसी वजह से, वो भी इस बात को कबूल करते हैं कि इस्लाम का यह हुक्म बिल्कुल दुरुस्त है। अब एक चीज इस्लाम की जो इंतहाई खूबी और नुमाया है वो हया और पाक दामनी है। मुसलमान मर्द हो के औरत, जितने ज्यादा बाहया, बाशर्म और पाक दामन होते हैं, दूसरे किसी भी मजहब में शर्म और हया और पाक दामनी के बारे में इतने शरीयत के फितरत के मुताबिक तालीमात नहीं है जितने इस्लाम में है। आज सारी दुनिया जिस बेहयाई के लपेट में है, जिसकी वजह से तरह तरह के अजाब अल्लाह तबारक व ताला के आ रहे हैं, उनकी बहुत बड़ी वजह बेहयाई है। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल हया शुबतुन मिनल ईमान, ईमान के 70 से ज्यादा शाखें हैं, 70 से ज्यादा ईमान की सिफतें हैं, उनमें से हया भी एक बहुत बड़ा शाख और बहुत बड़ी सिफत है। इज़ा लम तस्तही फस्ना माशीता, जब तुम्हारे अंदर हया अगर नहीं है तो फिर तुम जो चाहे करो। यही वो चीज है जब इंसान बिल्कुल आजाद हो जाता है, जब उसके अंदर हया खत्म हो जाती है। ये हमारी बहुत सारी नस्लें आज तबाह हो रही है, जिनके गैर मुस्लिमों से रवाबित हो रहे हैं, गैर मुस्लिमों से रिश्ते करवाने के लिए पीछे नहीं हटते। उसके अलावा जो आज की नई नस्ल में दीन से जो रहबत नहीं है, दीन से जो बेजारी है, तख्वे का बिल्कुल नामो निशान भी नहीं है, इन तमाम चीजों की बहुत बड़ी वजह यह है कि इन्होंने इनकी जिंदगी में पाक दामनी और शर्म और हया का बहुत बड़ा हिस्सा जो मिलना था वो इनको नहीं मिला, बिल्कुल नहीं मिला। अब इसके क्या असरात होते हैं आप गौर कीजिए, हम आगे गुफ्तगू करेंगे। आगे गुफ्तगू, आज हमारी औरतें, हमारी बहनें, हमारी बेटियां, हमारी माए पर्दे के बारे में बिल्कुल अनजान है, वो कभी महसूस भी नहीं करती कि ये भी एक गुनाह है। जिस तरह गीबत करना, झूठ बोलना, चोरी करना, शराब पीना, ये जिस तरह से गुनाह है, उसी तरह एक अजनबी औरत को, एक अजनबी मर्द के सामने जिस्म के किसी हिस्से को नंगा करना, वो भी उसी तरह का गुनाह है जिस तरह का गुनाह शराब पीने या सुअर खाने या सूद खाने से है, उसी तरह का बिल्कुल गुनाह है। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल मरअतु औरतुन, अरबी में जो औरत का लफ्ज है इसका माना इरशाद फरमा रहे हैं कि औरत छुपने वाली चीज को कहते हैं। वो चीज औरत, नाम ही औरत जो हम इस्तेमाल करते हैं ना, उसका मतलब ये छुपने वाली चीज, अगर वो जाहिर हो जाए तो फिर औरत नहीं है ना, उसको फिर दूसरा कुछ और नाम दे। अलमरअतु औरतुन, औरत उसको कहते हैं जो छुपी रहे, इदा खरजत, जब वो बाहर निकल जाए, छुपने से बाहर निकल जाए, छुपी हुई ना रहे, इस तशरफ शैतान, तो शैतान उस पर काबू पा जाता है। अब यहां से उसको तरह तरह के गुनाह मिल जाते हैं। याद रखिए, जो औलाद बुरे राह पे जा रही है, अगर मां या बाप बाहया होते, जो औरत हयादार हो, बाशर्म हो, उसके अंदर पाक दामनी हो, उसके जिस्म का कोई हिस्सा गैर देख ना सकता हो, अजनबी ना देख सके, ऐसे ही खातून के और बच्चे बिल्कुल पाक दामन और ईमान वाले और दीनदार होते हैं। उसके अलावा जो जिनके अंदर, जिन मां बाप के अंदर शर्म और हया ना हो, उनके अंदर पाक दामनी की सिफत ना हो, उनकी औलाद कभी बाहया नहीं हो सकती, बिल्कुल नहीं हो सकती। अब हर मुसलमान चाहता है कि हमारे घर में बलाए हैं वो दूर हो जाए, हमारे घर में बीमारियां हैं वो दूर हो जाए। उसके लिए हम बलाओं को कहां देख रहे हैं, बलाओं को हम किस सूरत में देख रहे हैं, कोई बेवा औरत आ जाए किसी महफिल में, अब ये सोचना शुरू करते कि ये बेवा औरत क्यों आई, ये अगर किसी घर के कार्रवाई में बेवा औरत आएगी तो फिर कोई दूसरी औरत बेवा हो जाती, उसकी नहूसत है समझे। उसी तरह से कोई औरत शादी होने के बाद लावलद है, औलाद नहीं है, तो उसके जरिए से हम घर के कोई काम काज
या रस्म वगैरह होते नहीं कराते, बिल्कुल नहीं कराते। ये इसको औलाद नहीं है। अगर ये किसी औरत को फूल पहनाएगी, रस्म करेगी, तो इसको भी औलाद नहीं होते। वाह भाई, औलाद ना होने में इसका क्या कसूर है? क्या ये औलाद को बनाने वाली है? क्या औलाद की खालिश औरत होती है? किसी का शौहर इंतकाल कर जाए तो उसको, उसके शौहर को मौत देने वाला अल्लाह है या ये औरत है जिसको हम बेवा कहकर बेवा को नहुसत वाली नजर से देख रहे हैं? मैं ये बात आज जो पर्दे के बारे में जो बात अर्ज कर रहा हूं, जो एक तसलसल हमारा चल रहा है, ये तो औरतों में होना चाहिए बात, बिल्कुल नहीं। मर्द जब घर का कमजोर हो जाता है तो उसकी औरत, मर्द जब बेहया हो जाता है और दीन से खारिज हो जाता है तो फिर उसकी औरत ही बेहया होती है। इसका सारा इल्जाम मर्द पे है। अगर मर्द अगर उसके बापर्दा होने पर पाबंद लगा दे, पाबंद कर दे उसको बिल्कुल, तो फिर कोई औरत बेपर्दा नहीं हो सकती। हजरत एक बहुत बड़े शायर गुजरे हैं, अकबर इलाहाबादी, वो कहते हैं, बेपर्दा कल जो नजर आई चंद बीबियां, चंद औरतें बगैर पर्दे के जा रही थी, बगैर बुरके के, उन्होंने देखा तो ये शेर कहने लगे, बेपर्दा कल जो नजर आई चंद बीबियां, अकबर गैरत कौमी से जमीन में गड़ गया। पूछा जो उनसे, तुम्हारा जो पर्दा था वो क्या हुआ? कहने लगी, अकल पे मर्दों के पड़ गया। हम जो बेपर्दा है, हमारे मर्द जो थे वो बेगैरत हो गए, उनके अंदर गैरत नाम की चीज खत्म हो गई, उनके अंदर फितरत खत्म हो गई, उनकी तबीयत जो सलीमा थी वो खत्म हो गई, उनके अंदर दीन का शौक, दीन का जौक और दीन की हकायक और दीन की हिकमतें क्या है, उससे वो लोग फरामोश हो गए जिसकी नहूसत हम पर ये पड़ी कि हम बेपर्दा हो गए। अगर मर्द सही होता, अब इसके नुकसान क्या होते, मैं कर रहा हूं, जब कोई ऐसी वैसी औरत घर में आ जाती तो हम उसको मनहूस समझते, मगर कोई बेहया औरत, बेपर्दा औरत हमारे घर आए या हमारे घर के शादियों में आ जाए, हमारे घर के रस्म और रिवाज में आ जाए, तो कभी हम उसको नहूसत वाली नहीं समझते। देखिए, जितनी औरतें कभी दावत में जाना है तो क्या, बहुत सी औरतें आज बुरखा पहनने के भी तैयार नहीं है। औरत सिर्फ वही है जिसका चेहरा दिख सकता, चेहरा भी पूरा नहीं, ये दो हथेलियां दो पैर, उसके अलावा गर्दन हो या पेट हो या पीठ हो, ये सब पर्दे में रहने चाहिए। अगर कोई शख्स, कोई अजनबी मर्द किसी औरत के गर्दन को देख ले, किसी अजनबी औरत के पेट या पीठ को देख ले या पिंगली को देख ले, अल्लाह तबारक व ताला उस हिस्से को, उस औरत के उस हिस्से को कभी जन्नत में दाखिल नहीं करेगा, कभी जन्नत में दाखिल नहीं करेगा। हारून रशीद बहुत मशहूर बादशाह गुजरा है, उसकी एक बीवी जुबैदा खातून बड़ी मशहूर मारूफ गुजरी है, जुहद तकवा में, अल्लाह तबारक व ताला ने उसको तकवे का बहुत बड़ा नूर दिया था। एक मर्तबा एक फकीर दरवाजे पे आया था, किसी नौकर ने खाना तो दे दिया, उसने अंदर झांक लिया, उसकी नजर अंदर पड़ गई, तो ये जुबैदा खातून अंदर बैठी हुई थी, बाहर नहीं निकली। बाहर से जो फकीर जो खैरात ले रहा था, लेते लेते उसकी नजर जुबैदा खातून पे पड़ गई, तो वो फौरन खादिम को बुलाकर कहने लगी, जाओ उस फकीर को रोको और उससे कहो कि उसने मेरे जिस्म के किस हिस्से को देखा है, मेरे जिस्म के किस हिस्से को देखा है। वो गया खादिम पूछने के लिए, तो उसने पहले तो घबराया, फिर कहने लगा, चूंकि मलिका है, पूछने पर बोलना जरूरी हो गया उसको, तो उसने कहा कि मेरी नजर जब पड़ी तो मलिका जुबैदा के बाल पर पड़ी। तो वो खादिम आकर कहने लगा कि शहजादी, आपके बाल को उसने देखा है। तो फिर कहा, जाओ फिर उसको पूछ कर आओ कि किस तरह के बालों को उसने देखा है। फिर गया खादिम जाकर पूछा, तो उसने कहा फकीर ने कि जो सामने के जो बाल है पेशानी के करीब वाले, उन बालों को मैंने देखा है, उन बालों को मैंने देखा है। तो खादिम आकर कहने लगा कि ये पेशानी के सामने जो बाल होते उन बालों को देखा है। तो जुबैदा खातून ने उतने बाल काट के दे दिए और कहा कि जाओ ये बाल उसी को दे दो। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
किसी अजनबी औरत को कोई अजनबी मर्द उसके जिस्म का किसी हिस्से को देख लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला उस औरत के उस जिस्म पर जन्नत की नेमतें हमेशा के लिए हराम कर देता है। वो चीज अब जन्नत में जाने के काबिल नहीं, वो चीज कभी जन्नत में जा नहीं सकती। ये तो बाल काटना तो बड़ी आसान बात है, फिर भी क्या हमने कभी सोचा हमारी किस किस औरत के जिस्म के किस किस हिस्से पर कैसे गंदे नजरें पड़ चुकी है। आइंदा फिर हम बदनजरी के बारे में बात करेंगे। पहले यह अर्ज करना है कि जब कोई खातून पर्दे के बगैर बाहर न निकलेगी तो किसी मर्द को अपनी निगाह को खराब करने का मौका ही नहीं मिलता। मौका कब मिलेगा? इसकी नहूसत क्या हो रही है? वो और खातून जिसके जिस्म पर किसी गैर मर्द की नजर पड़ जाए वो घर में रहे, क्या उसकी इबादत कबूल होगी? अरे हम तो इसको मामूली बात समझते हैं। अल्लाह तबारक व ताला किसी औरत को बगैर पर्दे के मुसल्ले पर भी कबूल नहीं किया है। नमाज में अगर किसी औरत का दुपट्टा हट जाए, गर्दन नजर आ जाए या पेट नजर आ जाए, थोड़ा सा हिस्सा नजर आ जाए, वो नमाज औरत की फासिद हो जाती है। बड़ा दुपट्टा बन के उसको पढ़ना पड़ता है। सरकार दुआ मिशा फरमाते हैं, ला यकबलुल्लाहु सलात हाइदिन, किसी बालिग औरत के लिए अल्लाह तबारक व ताला उसकी नमाज हरगिज उस वक्त कबूल नहीं करेगा, इल्ला बिखिमारिन, जब तक के वो चादर में लपेट कर अपने आप को नमाज पढ़े। अल्लाह को सामने शर्म करने की जरूरत क्या है? क्या अल्लाह के सामने कोई चीज छुपी हुई है? अल्लाह ताला कह रहा मेरी बारगाह में भी जब आए तो बापर्दा होकर आए, बेपर्दा होकर ना आए। अब हम समझते हैं फला के पास सामने गए तो क्या हुआ, फला की नजर तो अच्छी है थी, कुछ भी नहीं होता। अरे अल्लाह की जात सुभान अल्लाह अम्मा यसिफून की जात है। अब ऐसे हम बहुत सारे मसाइल बना लेते कि भाई फला के सामने जा सकते, किसके सामने जाना, ये हमने कहीं सीखा है? हम खुद एक कुरान बना लेते, हम खुद चंद मसाइल बना लेते, अब लोगों में उसके फतवे देना शुरू करते। हमने कभी देखा है? अब बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि भाई हमारे दिल में तो कोई खराबी नहीं है, हम बुरे नजर से तो नहीं देखते। ये भी सवाल है बहुत बड़ा। हमारे दिल में कोई खराब नीयत नहीं है, ऐसे वक्त क्या किसी अजनबी औरत को देख सकते? अब आइए कुरान करीम क्या कह रहा है इसके बारे में। मैंने खुतबे के दौरान जिस आयत करीमा की तिलावत का शरफ हासिल किया, ये पर्दे की आयत है। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए तो कई साल बाद पर्दे की आयत नाजिल हुई, जब तक पर्दे की आयत नाजिल नहीं हुई। पर्दे की आयत नाजिल क्यों हो रही है, किस मौके पर नाजिल हो रही है, वो बता रहा हूं। जो लोग ये समझते हैं कि पर्दे की उतनी ज्यादा अहमियत नहीं है, अल्लाह की कैसी अहमियत दे रहा है? जब कोई हुक्म अल्लाह ताला बयान करता, नमाज का हुक्म देना है तो या अय्युहल्लदीन आमनु कहता है, रोजे का हुक्म देना है तो या अय्युहल्लदीन आमनु कहता है, जकात का हुक्म बयान करना हो तो या अय्युहल्लदीन आमनु कहता है, जिहाद में निकलने का हुक्म देना है या अय्युहल्लदीन आमनु कहता है, ईमान का हुक्म हो तो या अय्युहल्लदीन आमनु, तक्वे का हुक्म हो तो या अय्युहल्लदीन आमनु, नेक लोगों के सोहबत में बैठना है तो या अय्युहल्लदीन आमनु। कुरान करीम में 180 मरतबा या الذين آمنوا کہہ کے اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو ایمان والوں کا خطاب دے کر احکام کو نافذ کیا ہے۔ اے ایمان والو ایسا کرو، اے ایمان والو ویسا مت کرو، اے ایمان والو اس راہ پر چلو، اے ایمان والو اس راہ پر نہ چلو۔ مگر پردے کا جب حکم آتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے اے ایمان والو تم ایسا کرو پردہ کر لو، اے ایمان والی عورتوں تم پردہ کر لو، یہ نہیں فرمایا۔ یہاں آنے کے بعد اللہ تعالی نے طرز کلام کو بدل دیا، اپنے گفتگو کے انداز کو بدل کر کہا یا ایوہ النبی قل لازواجک، اے میرے محبوب پہلے آپ اپنی بیویوں کو پردے دار بنائیے، وہ بنا کے پھر اپنے بیٹیوں کو پردے میں رکھیے، وہ نساء المؤمنین، جب آپ کی بیویاں پردے میں آ جائے، آپ کی بیٹیاں پردہ اختیار کر لے، اس کے بعد مسلمانوں کی بیٹیوں کو ان کی عورتوں کو حکم دو۔ نبی کو حکم دے رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا کہہ کے، ہم کو نہیں بولا۔ کیا مطلب ہے؟ یہ کسی کے ذہن میں بات بالکل نہ رہے، کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ ہمارے لیے تو پردہ نہیں ہے، کائنات میں کسی کو کہنے کا حکم ہی نہیں ہے۔ سب سے پاکیزہ خواتین، پاکیزہ عورتیں کائنات میں کوئی گزری ہے تو وہ آقائے دو جہاں کی زوجے
زوجات ہے، آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج ہے، اس لیے ان کو امہات المؤمنین کہتے ہیں۔ اتنی پاکیزہ ہے وہ خواتین، ایک عورت آ کر سوال کرتی ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو، احتلام کا مسئلہ پوچھتی ہے، ڈائریکٹ نہیں پوچھتی تھی، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ام المؤمنین ہیں، وہ مسئلہ جو احتلام کا مسئلہ ہے، جس طرح مردوں کو احتلام ہے عورتوں کو بھی احتلام ہوتا ہے، وہ مسئلہ آ کر حضرت ام المؤمنین ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتی ہے، تو وہ سوال کرتی ہیں سرکار دو عالم کو، ایک خاتون آ کر اس طرح سے احتلام کا مسئلہ پوچھ رہی ہے، تو سرکار دو عالم نے ان کو مسئلہ بتا دیا کہ یہ مسئلہ ان کو بتا دو، ہاں اس طرح کا مسئلہ احتلام عورتوں کو بھی ہوتا ہے۔ تو وہ خاتون جانے کے بعد ام سلمہ رضی اللہ عنہ سرکار دو عالم کو پوچھتی ہے، یا رسول اللہ کیا عورتوں کو بھی احتلام ہوتا ہے؟ یہ سوال کیوں کر رہی ہے؟ اس لیے کہ ان کو کبھی احتلام نہیں ہوا، یہ اس سے پاک ہے۔ احتلام یہ ہوتا ہے کہ انسان خواب میں کسی غیر کو دیکھ لیتا ہے، اس سے فارغ ہو جاتا ہے، اس کا گناہ نہیں ہے، اس کا ہرگز گناہ نہیں ہے، یہ شیطانی وسوسہ ہے، اس کا گناہ ہرگز نہیں ہوگا، نہ مرد کو ہوگا نہ عورت کو ہوگا، لیکن اس سے نفس کی ایک طبیعت معلوم ہوتی ہے۔ جو شخص دن میں زیادہ وقت کسی عورت کے تصور میں گزارتا ہے، یا کوئی عورت مرد کے تصور میں گزارتی ہے، رات میں وہ چیز اس کو پیش آتی ہے۔ ہم جو خواب دیکھتے، دن میں جو چیز ہم اختیار کرتے، جو حالات ہمارے گزرتے، خواب میں وہی چیز اکثر نظر آتی۔ یہ خواب کا ایک بڑا مسئلہ ہے، خیر کبھی تفصیل سے اس پہ بات کریں گے۔ تو یہ عرض کر رہا تھا، ام المؤمنین پوچھ رہی ہے، یا رسول اللہ کیا عورتوں کو بھی احتلام ہوتا؟ اگر ان کو کبھی ہوا ہوتا تو یہ سوال نہ کرتی تھی، اللہ تعالیٰ نے ایسی بری چیز سے بھی ان کو محفوظ کر لیا ہے، ایسی پاکیزہ عورتیں۔ فاسألوهن من وراء حجاب، صحابہ اکرام کو کہہ رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کہ ان سے کوئی چیز لینا چاہتے ہو تو پردے کے پیچھے سے آؤ۔ کیا صحابہ کے دل خراب ہے؟ کیا اس سے اچھے ہمارے دل ہے؟ کیا امہات، کیا وہ پردے سے پردہ ہٹا کر ان سے کچھ بات کرنا چاہے تو کیا ادھر امہات المؤمنین کے دلوں میں کوئی برا خیال آ سکتا ہے؟ نہ ادھر کے لوگوں میں، نہ امہات المؤمنین کے دل میں کسی برے خیال کو ہم محسوس کر سکتے ہیں، نہ صحابہ کے دلوں میں ہم کسی برے خیال کو محسوس کر سکتے ہیں، مگر اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالی ایسے پاکیزہ لوگوں کے لیے پردے کا حکم ہم سے پہلے دے رہا ہے۔ اب اس آیت کا شان نزول دیکھیے، بڑا ایمان افروز ہے۔ یہ آیت نازل کیسے ہوئی؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج میں سے حضرت ام المؤمنین سیدتنا زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا ایک مائی ہے، حضور کی ایک بیوی ہے، وہ رات میں ایک مرتبہ باہر نکلی کسی ضرورت کی وجہ سے، شاید سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی باری تھی، حضور کے لیے کچھ لانے کے لیے باہر نکلی، ایسے ہی چادر اوڑھے نکلتے تھے، بڑا برقع وغیرہ نہیں ہوتا تھا۔ یہ بڑی قابل غور بات ہے، یہ غور سے سننے کی چیز ہے۔ وہ باہر نکلی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا معمول مبارک جو رات میں گشت کرنے کا ہوتا تھا، یہ خلافت کے بعد نہیں تھا، جب سے مدینے میں آئے اس وقت سے رات میں گشت کرنے کا معمول تھا، لوگوں کے حالات دریافت کرنا، کہیں کوئی فتنہ ہو رہا ہے تو اس کو بھی محسوس کر کے اس کو روکنا، اس کے لیے گشت کرنا، یہ معمول آپ کا خلافت کے بعد شروع نہیں ہوا، پہلے سے تھا۔ رات میں نگرانی کر رہے تھے، آپ دیکھ لیا کہ کوئی خاتون جا رہی ہے باہر، آپ گرجدار آواز سے کہنے لگے، کون ہو تم، اتنی رات میں کہاں جا رہی ہو؟ کیونکہ رات میں ایسے لائٹ وغیرہ نہیں ہوتے تھے، اتنا تو محسوس ہوا کہ کوئی عورت جا رہی ہے، وہ کون ہے، چہرہ وغیرہ نظر نہیں آیا، تو آواز دے کر کہنے لگی، میں زینب بنت جحش ہوں، میں نبی کی بیوی زینب بنت جحش ہوں۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہو گئے، اور ادب کے لہجے میں، ادب کے زبان میں کہنے لگے، اے اماں جان، رات کے اتنے اندھیرے میں آپ کو نکلنے کی ضرورت کیا ہے؟ اگر کچھ کام ہوتا تو ہم غلام سے کہہ دیتے، ہم انتظام کر دیتے، اتنے رات میں آپ باہر نکلنا مناسب نہیں تھا،
नहीं निकलना था, ये आपने फरमाया। तो वो कहने लगी तबीयत में थोड़ी सी जो है गैर मामूली तबीयत थी, तबीयत में नरमी उतनी ज़्यादा नहीं थी हज़रत ज़ैनब बिनते जहश रज़ी अल्लाह अन्हा के अंदर। तो वो कहने लगी ऐ उमर, हमारे ज़ाती निजी मसाइल में दखल देने का तुम्हें क्या इख्तियार है, मैं कहीं भी जाती हूँ तुम्हें रोकने का क्या इख्तियार है। ये जब गुस्से वाला लहजा जब हज़रत उमर ने सुना तो मारे अदब के खामोश हो गए, मगर दिल फिर भी ये कह रहा था कि काश ये इस तरह बाहर न निकलती तो अच्छा होता। अब उसके बाद आपने कहा, जब वो फिर भी आगे जाने लगी ज़ैनब बिन्त जहश रज़ी अल्लाह अन्हा, तो कहने लगी आप काश अल्लाह तबारक व ताला औरतों को पर्दा करने के लिए कोई आयत नाजिल कर देता तो क्या अच्छा होता। जुबान से ये बात निकली। अब ये बात जरा गौर कीजिए, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये अल्लाह का कोई हुक्म नहीं सुना रहे। अभी तक कुरान में पर्दा करो या औरतों को पर्दा करवाओ ऐसा कोई हुक्म नाजिल नहीं हुआ, उसके बावजूद क्यों रोक रहे हैं? इसी को फितरत सलीमा कहते हैं, इसी को फितरत कहते हैं, नेचुरलिटी जो इंसान के अंदर अल्लाह तबारक हो। आप देखिए एक अच्छा झाड़ हो कितना ही उसको डेकोरेशन कर लो, मगर अल्लाह तबारक व ताला जिस दरख्त को हरा भरा करके पैदा करे उसकी खूबसूरती कभी जो है बने हुए मॉडल किस्म के झाड़ों में नहीं आ सकती। कितनी भी अच्छी लाइटें लगा लो मगर सूरज और चांद की रोशनी जिस तरह से उम्दा और खूबसूरत नजर आती है, वो रोशनी, उस रोशनी का मजा, उस रोशनी का फायदा दुनिया के किसी भी बेहतर से बेहतर लाइट में आ नहीं सकता। फितरत इसको कहते हैं जिसको अल्लाह तबारक व ताला ने हकीकतन इंसान के अंदर डाल के रखा। इंसान की तबीयत जिस चीज को पसंद करती है, ये बिल्कुल आवारा किस्म के लोग होते हैं उनके फितरत की बात नहीं कर रहा हूं, फितरत सलीमा की बात कर रहा हूं, जिनकी फितरत सलामत होती है, बेहतरीन होती है। तो हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु इसको क्यों पसंद नहीं कर रहे हैं? इसलिए कि यह चीज इंसान की फितरत के खिलाफ है कि किसी की औरत पर किसी अजनबी मर्द की नजर पड़ जाए। कौन क्या सोचता होगा हम अंदाजा कर सकते? अगर कोई हमसे आके कहे कल तुम्हारी बीवी को देखा था मेरे दिल में इस तरह का ख्याल आया, बर्दाश्त करेंगे? बोले तो बर्दाश्त नहीं कर सकते, नहीं बोल के दिल में रख लिया तो यह भी हो सकता ना। जब उसके किसी जिस्म के हिस्से को देखकर उसका ख्याल बदलता है तो उसके फासिद असरात उस औरत पर आते हैं और उसके गोद में जो औलाद पलती है उन औलाद पर भी वो असरात आते हैं। यह फलसफा मैं सुनाना चाहता हूं। अब ये सिर्फ आखिरत के आजाब का मसला नहीं है, रहमत के फरिश्ते बिल्कुल वहां से फौरन निकल जाते हैं, वो भी अर्ज करूंगा। अब ये जो वाकया हुआ, हजरत ज़ैनब बिन्त जहश ने जब ये सुना, हजरत उमर ने फरमाया काश अल्लाह ताला पर्दे के लिए कोई मुस्तकिल आयत नाजिल कर देता तो अच्छा होता। तो आप जो जिस काम के लिए जा रही थी वहीं रुक गई और वापस आखाए जो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरे की तरफ चली गई। गुस्से की वजह से जाकर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु की अभी शिकायत करके आऊंगी, तुम्हें क्या हक है हमारे बारे में इस तरह बात करने के लिए। वो सरकार दो आलम के हुजरे में पहुंची और कहने लगी या रसूलल्लाह, उमर बार बार हमारे निजी जरूरी मसाइल में दखल देते हैं और वो कहते हैं कि पर्दे की कोई आयत नाजिल हो जाना था ताकि मैं बाहर इस तरह से ना निकलूं। अभी सामने इस तरह से गुफ्तगू फरमा रही थी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही का नुजूल शुरू हो गया। अभी शिकायत मुकम्मल नहीं हुई, वही उतरना शुरू हो गई। देखकर घबरा गई, अब समझी कि शायद मेरे हक में कोई फैसला आया होगा और उमर पर अल्लाह ताला ने कुछ इताब फरमाए होंगे कि उमर क्यों इस तरह से उम्महात मुमिनीन के साथ ज्यादती कर रहे हैं, इस तरह की कोई आयत नाजिल हो रही समझ के और खुश हो गई। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब वही का इख्तिताम हुआ, हुजूर ने आंख खोलकर फरमाया ऐ ज़ैनब, तुम्हें मालूम है कि अल्लाह ने मुझे क्या हुक्म दिया है? अल्लाह तबारक व ताला ने आज नबी के बीवी को तरजीह नहीं दी, नबी के बीवी पर एक उम्मती को अल्लाह तबारक व ताला ने फजीलत दी, तरजीह दी है। अल्लाह ने आज उमर की साइड दी है, उमर ने जो कहा उसके मुताबिक अल्लाह ताला ने कुरान का आज उतारा है या अय्युहन नबी कुल अज़वाजी का। इसलिए पहले अल्लाह तबारक व ताला ने मुझे हुक्म दिया ऐ नबी, आप पहले अपनी बीवी को हुक्म दे के वो पर्दा करे, वो बना कर फिर अपनी बेटियों को, बेटियां कौन आकायद जहां की,
वो बेटियां हैं जिनको पर्दे में भी कोई देख ना सका दुनिया में। पर्दे में देखना, पर्दे में बाहर जाना, ये तो जायज मसला है, इससे भी आगे आला तखवे से भी तखवा ऊपर का, तखवे से भी तखवा भी जहां शर्मा जाए, तखवे का वो मेयार इख्तियार करने वाली सईदा कायनात फातिमा जहरा रजी अल्लाह अन्हा। कभी किसी इंसान ने, कभी किसी मर्द ने उनके खत को भी नहीं देखा कि कितनी लंबी है। दुनिया को मालूम ही नहीं था कि फातिमा जहरा कैसी है। आपको मालूम है इनके कपड़े क्या थे? आज भी इस्तंबुल के म्यूजियम में उनका वो कुर्ता मौजूद है, एक कुर्ता था सिर्फ। हमारे औरतों के पास चादर ही नहीं है पर्दा करने के लिए। ये वो खातून है जिनको पर्दा करने के लिए चादर भी मयस्सर नहीं थी, उसके बावजूद भी किसी मर्द ने उनको नहीं देखा। एक कुर्ता था, आस्तीन इतनी होती थी, यहां पेवन था अब इतना था, घुटनों से थोड़ा ऊपर एक खमीज कुर्ता था, इसके ऊपर, इसके ऊपर एक बहुत बड़ी चादर थी, वो ओढ़ कर रहती थी। जब फकीर आ गया तो वो चादर भी उन्होंने खैरात कर दी। घर में बैठी रही, कैसे बैठते थे घर में? घास ओढ़ कर बैठते थे। क्या हो गया हमको आज? क्या कपड़ा इतना कम कपड़ा तारीख में कौन सी खातून इख्तियार की है? इससे बढ़कर पाकीज़ा, इस खातून से बढ़कर बाहया, इस खातून से बढ़कर पाक दामन आसमान ने कभी देखा न जमीन ने कभी महसूस किया। उस खातून के कपड़ों का आलम यह है कि घर में पहनने के लिए कपड़ा सही नहीं, ओढ़ने के लिए चादर भी नहीं, एक शलवार होता था बस। आका है दो जहां एक मरतबा दस्तक देकर आते हैं, दरवाजा खटखटाते हैं तो सरकार दो आलम सासलम से पूछती है, या रसूल क्या आप अकेले हैं या आपके साथ कोई है? तो कहने लगे, हां फातिमा मेरे साथ इमरान बिन हुसैन सहाबी भी है। तो हुजूर से कहने लगी, या रसूल अल्लाह फिर वैसा है तो आप अंदर नहीं आ सकते। सरकार घर में आने के लिए दस्तक दे रहे हैं, सबसे ज्यादा जिसके घर पे आका है तो जहां गए वो फातिमा ज़हरा का घर है। उस घर के पर्दे का आलम यह है, पर्दा करने के लिए चादर नहीं, उसके बावजूद पर्दा करते थे। अल्लाह से कह सकती कि अल्लाह मुझे पर्दा करने के लिए चादर नहीं थी, ये कहने का इम्कान था, उसके बावजूद पर्दे का ये आलम है। सरकारे द्वारम से कहती है, या रसूल्लाह मेरे पास चादर ओढ़ने के लिए नहीं है, आप अकेले आ सकते हैं, आपके साथ अगर कोई है तो नहीं आ सकते, अगर आप मेहमान को भी साथ लाना चाहे तो अपना अमामा मुबारक शमला जो होता है वो उतार कर दीजिए ताकि मैं पर्दा कर लूं। अब इस तरह घर में बेडरूम अलग और किचन अलग, हॉल अलग, डाइनिंग रूम अलग, इस सब ऐसे नहीं थे, एक ही कमरा था। कोई आते तो पर्दा बना के किसी कोने में बैठते थे। आसमान रश करता था, ऐसे गोद से हुसैन पैदा होते हैं, ऐसे गोद से करबलाए बपा होती है। हमारे बच्चे दीन को कोई काम आए, दीन का कोई कारनामा अंजाम दिया हमारा बच्चा, किसी को एक हदीस सुना सकता हमारा बच्चा, किसी को नमाजी बना सकता हमारा बच्चा, किसी को बनाना तो दूर की बात, खुद बन सकता क्यों नहीं बन सका? उस पर पुकारा करने के बजाय, उस पर इल्जाम लगाने के बजाय पहले हम अपने दामन को देख ले कि वो किस गोद में पलने के बाद ये औसाफ इख्तियार किया है, किस गोद के असरात आए हैं, किस दूध के असरात आए हैं। जिस खातून के अंदर जो पर्दा न रख कर भी एक चादर रखे उसको भी खैरात कर दिए, उसके बावजूद भी शर्म और हया का दामन हाथ से ना छोड़े, ऐसे खातून का जो दूध पीता है, उस खातून के गोद में जो परवान चढ़ता है, उसके बनाए हुए निवाले खाकर जो जिस्म परवान चढ़ता है, फिर वो हुसैन न बने तो फिर क्या बनेगा? फिर वो हसन मुश्तबा बनकर उम्मत के बहुत बड़े फितने को खत्म करके सुलह न करें तो क्या होगा? फिर ये कहां से मिले ये सारे मसाइल? अल्लाह के रसूल को अल्लाह हुक्म दे रहा है, ऐ महबूब आप अपनी ऐसी बेटी को पहले हुक्म दे पर्दा करने के लिए। ये तो पर्दे से हटकर कोई बेहयाई का काम किए ही नहीं, उसके बावजूद अल्लाह इनको हुक्म दे रहा है। तो अल्लाह ताला औरतों को नहीं कहा कि तुम पर्दा करो, मैं बयान इसलिए मर्दों में कर रहा हूं, यह औरतों का बयान नहीं है। अल्लाह हुक्म औरतों को नहीं दे रहा है कि औरतों तुम पर्दा कर लो, मर्दों को कह रहा है कि तुम अपनी बीवियों को, तुम अपनी बेटियों को, तुम अपनी माओ को, बहनों को पर्दा करवाओ, ये जिम्मेदारी तुम्हारी है। अगर वो पर्दा ना करे तो गुनाहगार तुम होंगे। नहूसत उस घर में उतरती है। अब देखिए सरकार दो आलम सासम जब नबूवत पर फाइज हुए, आका है दो जहां को नबूवत मिली, नबूवत मिली तो सरकार दो आलम सासम ने हजरत खदीजतुल कुबरा उम्मुल मोमिनीन रजी अल्लाह अन्हा से फरमाया कि ऐ खदीजा मेरे पास एक फरिश्ता आता है,
उसको देखकर मुझे हैबत हो जाती है। हुजूर ने फरिश्ते का लफ्ज इस्तेमाल नहीं फरमाया, एक ऐसा शख्स आता है जिसको देखने के बाद मुझे परेशानी लाहिक होती है, हुजूर ने यह फरमाया। तो हजरत खदीजतुल कुबरा चूंकि तौरात वगैरह पड़ी हुई थी इसलिए मालूम था, वो समझती कि जिन कैसा होता है, फरिश्ता कैसा होता है, भूत कैसा होता है। तो वो कहने लगी, अरे मेरे सरताज, अगर वो कभी आ जाए तो फिर मुझे इत्तला दे देना। सरकार दो आलम शासन के हुजरे में हजरत सगीदुना जिब्रील अलैहिस्सलाम एक मरतबा दाखिल हो गए। तो हुजूर ने कहा, खदीजा वो जो नामूस जो आ रहा था, जिससे मुझे खौफ हो रहा था, वो आ गया। तो हजरत खदीजा कुबरा आकर खरीब बैठ गई, बड़ी चादर ओढ़ के थी, खरीब बैठ गई और कहने लगी, अरे मेरे सरताज, क्या वो अभी भी है? तो कहने, हाँ है। तो हजरत खदीजतुल कुबरा हुजूर से लगकर चिमट कर बैठ गई, फिर पूछती है, क्या अब भी वो है यहीं? कहा कि हाँ है। उसके बाद खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने सर से दुपट्टे को हटाया, दुपट्टे को हला रही, यूं ही हटा ही रही थी, अभी पूरा नहीं हटाई। सरकार द्वार कहने लगे, अरे खदीजा वो चले गया, वो भाग रहा है यहां से, क्या मतलब हुआ इससे? तो वो पलट कर कहने लगी, अरे मेरे सरताज, ये कोई जिन या भूत नहीं है। जिन या भूत तो उस घर में आते हैं जहां औरत के बाल नजर आते हैं, और ये तो फरिश्ता है, फरिश्ता वो होता है, वो ये उस घर में नहीं आते जिस घर में किसी औरत के बाल नुमाया नजर आए। मैं जैसे ही अपने सर से पल्लों को हटा रही थी, वो फरिश्ता है, इसलिए बाहया होता है, रहमत का फरिश्ता कभी किसी ऐसे घर में कभी दाखिल नहीं होता जिस घर की औरत के जिस्म का कोई हिस्सा नजर आता हो। फैसला कर दिए, बरकतें और नहुसतें किस घर में आती है, किस घर में नहीं आती, बिल्कुल सर्टिफाई हो गया, ये नबी का घर है, आखाए दो जहां का घर है, सरकारे दो आलम का घर की बात कर रहा हूं मैं। आज कोई कितने ही बड़ा नमाजी हाजी परहेजगार हो जाए, मैं 10 हज किया हूं, 1000 उम्रे किया हूं, मेरे घर में तो रहमत के फरिश्ते आना ही आना है, नहीं आएंगे तो होगा नहीं। मैं बहुत बड़ा आलिम हूं, मुफ्ती हूं, खतीब हूं, कुछ भी हो, अरे ये तो खतीबों के खतीब, इमामों के इमाम है, रहमत लिल आलमीन है, इनके घर में भी ये खातून उम्महातुल मुमिनीन है, पाकीजा औरतें हैं ये, जिनको अल्लाह तबारक व ताला ने एहतलाम जैसे माफ कर दिए जाने वाले चीज से भी महफूज रखा है। उनके घर से जैसे ही बाल नजर आए उठकर चले गया। अल्लाह हुक्म दे रहा है, अरे मेरे महबूब, आप इन बीवियों को हुक्म दे। अब जब वो आयत नाजिल हुई जो बात अर्ज कर रहा था, आयत नाजिल हो गई तो अल्लाह का हुक्म यह था कि कुरान की आयत जिस मौके पर भी नाजिल हो फौरन सुना देना सबको, ऐलान हो जाता था बाहर। रात के अंधेरे में आयत नाजिल हुई, सुबह तक इंतजार करके फजर में लोग जमा हो तो उस वक्त बोलेंगे, ऐसा हुक्म नहीं था। फिर जुमा आएगा तो जुमे के बयान में बोलेंगे, ये नहीं था। जैसे ही आयत नाजिल हो फौरन ऐलान हो जाता था। हजरत सैयदना बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु को हुजूर ने बुलाया और कहा कि जाओ मदीने की हर गली में ऐलान कर दो कि पर्दे की आयत नाजिल हो चुकी है, पर्दे की आयत नाजिल हो चुकी है। हजरत बिलाल गए, ऐलान कर दिए। अब चूंकि मदीना ऐसा था, बहुत दूर दूर तक भी फैल गया था उस वक्त, घरें बिल्कुल लगी हुई नहीं होती थी, बाज घर तो मदीने के मुजाफात में होते थे जहां तक हर हुक्म पहुंचता नहीं था, हर एक सहाबी को या हर एक सहाबिया के घर तक हुक्म पहुंचाना मुश्किल था, बाद इलाके ऐसे होते थे जो मालूम नहीं होते थे, दूर दूर तक जो घर होते थे वहां तक हुक्म उनको इत्तला नहीं होती थी। अब जो जो औरतें ये हुक्म सुन ली थी रात में, सुबह में आई, अब किसी को मालूम नहीं कि पर्दा कैसा करना, जिस्म पे किस हिस्से को छुपाना, किस हिस्से को जाहिर कर सकते। जैसा कि अब मैंने हुजूर पाक साहब इरशाद फरमाया, ये दो हथेलियां यहां से और जो खदम है, ये दो चीजें सिर्फ औरत खुला रख सकती, और जरूरतन चेहरा, कान भी नहीं उसमें, जरूरतन अगर रखना है तो चेहरा खोल सकती है जरूरत के मौके पर, वरना नहीं। इतना ये जो हुक्म आया ये बाद में तफसीलात में आए, अब सिर्फ हुक्म इतना आया, युद्ध नीना अलैहिन नमिन जलाबीबिहिन, बड़ी बड़े चादरें, जलाबीब कहते हैं बड़ी चादर को, बड़ी बड़ी चादरें ओढ़ लो, यह हुक्म आया। कितने हिस्से पर ओढ़ना यह नहीं फरमाया, अगर वो टाइम पे हम होते
भाई तफसीलात आए जब देखेंगे, ये बोले ना, ये बयान में, बयान में ये नहीं बोले ना। अब बोलते बयान में एक आध चीज मौजू के मुताबिक छूट जाती, ये बयान में ये चीज नहीं बोले हजरत, बोले तो करो पहले उसके बाद नहीं बोले देखेंगे। बोले से बोले तो कितने करते हैं, जो नहीं रहता वो पूछते, ये आदत है, कितना इंतजाम कर लो, जो एक नहीं है देखो ये एक चीज नहीं है। करने वाला अल हिकमत दाललतुल मुमिन ऐना वजदहा अखदहा, मोमिन जो होता है वो नसीहत को तलाश करते रहता, जहां कहीं ऐना वजदहा, जहां कहीं मिल जाए फौरन उसको उठा लेता, उसकी गुमशुदा चीज है। हमारी कीमती रैडो घड़ी अगर किसी की है, वो गुम हो गई किसी की, अगर बेहतरीन, अब वो तो रैडो घड़ी इस्तेमाल करने का जमाना चले गया, अब वो मिसाल भी बेकार हो गई, पुरानी मिसालें थे। अब किसी का एंड्रॉइड बेहतरीन फोन गुम हो गया, कहीं मिल गया तो क्या करता है वो, मेरा है या नहीं है थोड़ी देर सोच के तहकीक करके चार लोगों को जमा करके पूछ के लेता, फौरन लेके रख लेता, तहकीक बाद में करेंगे पहले उठा लेंगे। नसीहत तो मुसलमान के लिए इस तरह की होती है। अब रात में सिर्फ हुक्म आके बर्दाश्त क्या करो, फजर में जितनी सहाबियात मस्जिद में आती थी सरकार दो आलम के जमाने तक, फितने नहीं थे ना वो टाइम पे, उसके बावजूद ये हुक्म है, कोई किसी को देखता नहीं था बुरी नजर से, ऐसा एक इंसान कोई नहीं था। अब उसके बाद के जमाने में फितने शुरू हो गए तो बंद हो गया मसला ये हुक्म। तो जितनी खवातीन सहाबियात मस्जिद में नमाज के लिए आई, सबके ऊपर बड़ी बड़ी चादरें थी। एक सहाबिया जिनका घर दूर था, रात में जो हुक्म ऐलान हुआ उनके कानों तक वो हुक्म नहीं पहुंचा था। वो मस्जिद में दाखिल हुई रोजा जिस तरह से आती थी मामूली चादर के साथ, और आकर देखा सारे महफिल में सारी सहाबी याद बड़ी बड़ी चादरें ओढ़ के है। एक खातून से पूछी कि भाई ये क्या माहौल है, कल ईशा में हम मामूली कपड़ों पे थे, इस तरह की चादरें ईशा में नहीं थे, ये कहां से आ गए। तो वो आहिस्ता से कहने लगी, तुम्हें नहीं मालूम रात में हुक्म उतरा है पर्दे का, रात में हुक्म हुआ, इनको मालूम नहीं हुआ, इन्होंने नहीं सुने थे, ये सहाबिया नहीं सुने थे। आप कह सकते थे ठीक है मैं तो नहीं सुनी, मेरे लिए तो हुक्म नहीं है, अब मालूम हुआ ना, जोहर से मैं पर्दा करके आऊंगी, ये नहीं फरमाया। छोटा बच्चा था साथ, उनका छोटा बच्चा था 8-10 साल का, उसको कहा घर जाओ और घर से फला मकाम पर फला अलमारी में एक बहुत बड़ी चादर है वो लेके आओ। खुद वापस घर नहीं गई, जोहर में बाद की नमाज में पर्दा करूंगी ये भी नहीं सोची, दो भी ख्याल नहीं आए। सहाबिया कहने लगी ठीक है भाई, ये तुम्हारे को तो हुक्म मालूम नहीं था, बाद में कर लेना, क्या हुआ। तो वो कहने लगी तुम्हें क्या खबर, अल्लाह तबारक व ताला अगर मुझसे ये कह दे, अल्लाह तबारक व ताला क़यामत के दिन अगर मुझसे कह दे ऐ वो मेरे महबूब की बांदी, हुक्म उतर गया था, तुझे मालूम था कि मैं किसी औरत को आज के बाद से बेपर्दा देखना पसंद नहीं करता, मेरा हुक्म आ गया उसके बाद तू एक कदम मस्जिद के बाहर बेपर्दगी के साथ डाली कैसे है, अगर ये पूछे तो मैं जवाब क्या दूं। यहां तक वो लोग सोचते थे अगर अल्लाह ये पूछे, मालूम हो गया ना, मालूम नहीं हुआ था घर से मस्जिद को आ गई, यहां तक तो बात दुरुस्त है, मस्जिद में आने के बाद मालूम हुआ तो मस्जिद के बाहर बगैर पर्दे के पर खत्म कैसे रखिए। ये एहतियात उनके पास था। इनकी जो औलादे हुई इन्होंने इस्लाम को मशरिक से मगरिब तक फैला दिया, मशरिक से मगरिब तक फैला दिया, इनका सदका था। वो कुरान की आयत रात में उतरती है तो सुबह में उसका अमल जाहिर हो जाता है। 1400 साल हो गए आज तक, 1400 साल हो गए, रात को हो जाए, रात की तारीखी हो जाए, न जाने कितनी औरतें थे जिनके पास पर्दे वो चादरें नहीं थी होंगी, वो कहां कहां से मंगवा ली होंगी, सबके पास काफ वगैरह थे नहीं थे, वो कैसे ओढ़ के आई मालूम, एक बड़ा कपड़ा लेके पैर से लेकर सर तक बिल्कुल ऐसा पूरा ओढ़ लेके आई, लपट लेके, कैसा ओढ़ना तब हुक्म नहीं आया था, पूरे जिस्म को छुपा कर आ गई, आंखें भी नजर नहीं आ रही थी, ऐसा पर्दा ओढ़ कर आई थी। अल्लाह तबारक व तआला जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजते हैं और कहते हैं कि या रसूलल्लाह इन सहाबियात को देखकर अल्लाह तबारक व तआला हंस रहा है इनके अमल पर, अल्लाह खुश हो रहा है, खुशी के साथ अल्लाह की जब हंसने से पाक है, अल्लाह फखर कर रहा है इन पर, फखर के साथ हंस रहा है कि अल्लाह के हुक्म के बाद इन्होंने ये भी नहीं सोचा कि किस तरह से करना चाहिए, बल्कि हुक्म आ गया फौरन कर लिए वो लोग। हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा सहाबा के बाद आज तक
जितनी पाकीजा खवातीन गुजरी है सहाबा के बाद इनसे बढ़कर कोई और नहीं थी। राबिया, ये मकाम कैसे मिला? एक मरतबा बाजार में गई थी किसी जरूरत के लिए, बचपन में बहुत सारी तकलीफें उन्होंने उठाई, बांदी बना ली गई थी, उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला उनकी दुआ से आजाद किया, कोई सहारा नहीं, ना बाप ना खानदान, सब बिछड़ गया था उनका, अकेली तने तनहा थी, अपनी जरूरियात खुद पूरे फरमाती थी। बाजार से कोई चीज खरीद कर ला रही थी, पर्दे में होकर एक नौजवान ने उनका पीछा करना शुरू किया, एक नौजवान ने पीछा करना शुरू किया, उन्होंने महसूस कर लिया, उन्होंने अब ऐसे मौके पर भी पर्दे के साथ जाएंगे तो कोई छेड़छाड़ करते, इसलिए ऐसे मौके पर इस्लाम ने हुक्म दिया अगर कोई गैर तुमसे बात करे, अजनबी मर्द तुमसे बात करे तो आवाज को थोड़ा बेजारगी के साथ करे, आवाज में तेजी पैदा करे। अगर घर में बार बार किसी का फोन आ रहा है, किसी खातून का शौहर सो रहा है, उनको बोलना है तो क्या करना? हल्लू उठा के, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। मीठी आवाज नहीं, कौन है, क्यों बात कर रहे? ठीक है, सो रहे, बाद में बात करो। इस तरह से तेज आवाज के साथ बात करेंगे तो औरत की आवाज में जो लचक है वो खत्म हो जाएगी। अलमरअतु औरतुन, औरत मुकम्मल औरत है, उसकी आवाज भी औरत है, वरना औरतों के एक मौजिम बना लेते थे, कभी इमाम ना हो तो औरतों को भी रख लेते थे, उनकी आवाज का भी पर्दा है, यहां तक कि उनके जिस्म का कोई जिस्म पर कोई जेवर अगर पहना जाए तो उसकी भी आवाज बाहर ना आए, खुद औरत की आवाज नहीं आना और वो जेवर जो जिस्म पर पहना जाता है उसका भी पर्दा है, वो खुशबू जो औरत लगाती है उसका भी पर्दा है। ऐसे पट्टियां वगैरह पहन भी जाते ना, मालूम ही नहीं, दुकान में गए कौन सा डिजाइन अच्छा दिखा वो ले लिए, अपनी पसंद, बाप की पसंद, मां की पसंद, शौहर की पसंद, की पसंद, अल्लाह की पसंद, फिर मुसलमान क्यों है? जिसमें आवाज वाले जो पाजेब होते हैं, पैरों में पहनने वाली पट्टियां, चलने से आवाज आती है, उससे शैतान खुश होता है, शैतान उसको लपट जाता है, और शैतान तो अपने पैरों से लिपट कर फिरती है, घर में बरकत जाती, उस घर में उस खातून के गोद में पलने वाले क्या इमाम हुसैन गौसे पाक पैदा होंगे, या नमरूद या फिरौन या हामान पैदा होंगे? वो दौर है हमारा। अब देखिए, वो शख्स पीछे हो गया तो आपने महसूस कर लिया, ताड़ लिया, फौरन अपने घर की तरफ आ गई, जिस काम के लिए गई थी वो काम छोड़ दी, घर आ गई, घर में खादिमा थी, वो तो बाहर से चला गया, खादिमा को भेजा आपने, भेज कर कहा वो जो आ रहा था मेरा पीछा कर रहा था, फला नौजवान वहां ठहरा है, जाओ, मैंने उसको महसूस किया, उससे जाकर पूछो, मैं तो तालू से तलवे तक पर्दे में हूं, बुरखे में हूं, फिर उसने मेरे किस हिस्से को देखा, देखने की गुंजाइश ही नहीं थी, फिर क्यों मेरे हुस्न की तरफ उसकी तबीयत, उसके नफ्स में ख्याल आया? बड़ी नाजुक बात है। अब बुरखे, अल्लाह ये मजमून पे कितना बार तो कम है, बुरखों की हालत देखिए, बुरखों की हालत, बुरखा नहीं है, उससे बेहतरीन, अब कैसा भी ड्रेस छुपाना है लेकिन खूबसूरती को दिखाना है, बेहया बुरखा पहनकर ही बेहया रहती, बाहया बुरखा न हो तो भी अंदर महफूज रहती। अब एक साहब ने पूछा, हजरत बुरखे का सबूत दो आप सईद कायनात से, किसी ने मुझे सवाल किया बहुत पहले कि बुरखा जो पहनना बोल के जो सख्ती के साथ बोल रहे ना, कोई एक हदीस बताओ कि हजरत फातिमा तो जहरा रजी अल्लाह ने बुरखा पहना हो। बिल्कुल सही बात है, उन्होंने जिंदगी में कभी बुरखा पहना ही नहीं। अभी मैं अर्ज किया हूं उनकी जिंदगी के बारे में, ओढ़ने के लिए चादर नहीं थी, खमीज इतनी छोटी थी, बुरखा कहां से मिलता? मैं बोला ये तो बहुत बात की बात है, जो औरत बाहर निकलना चाहे उसके लिए बुरखा, जो बाहर निकलना ना चाहे, जो अपने आप को बुरखे में भी बाहर निकालना ना चाहे, वो सही है कायनात है, वो खातून जन्नत है, उनका मकाम वो है, उनके बारे में उनके बुरखे की जरूरत ही क्या है, उनको बुरखे का मसला ही नहीं है, मसला ये है। तो आप फरमाती है मैं सर से पैर तक बिल्कुल छुपी हुई निकली थी, कौन सी चीज उसको नजर आई? तो वो कहने लगा, जाकर पूछी खादिमा, तो वो कहने लगा मुझे उनकी आंखें नजर आई। अब चलने के लिए आंखें तो है, उसके तो पर्दा नहीं है, आंखें नजर आई, बहुत खूबसूरत थी, इसलिए मैं अंदाजा कर लिया आंख इतनी खूबसूरत है तो जिसम कितना खूबसूरत होगा। मर्द की तबीयत है या औरत की तबीयत है, मैं कोई अलग बात नहीं कर रहा हूं, ना मैं कोई फरिश्ता हूं खिताब करने के लिए, अंदाजा करता है इंसान।
मैं आंखों को देखकर मुतासिर हुआ इसलिए पीछे आया। अब उन्होंने क्या किया मालूम है, खादिमा को से जब यह बात सुना कि वो नौजवान आंखों पर फरेफता है तो आप अंदर गई, अंदर जाके एक नोकीली छुरी अपने हाथ में ली, दो आंखें निकाल के तश्तरी में रखी और कहा खादिमा को, जाओ ये दो आंखें लेके जाओ और उस नौजवान को हवाला कर दो कि तुम इसी पर फरेफता थे, तुम्हें इन्हीं आंखों के हुस्न ने धोखे में रखा ना, ले लो ये आंखें ले लो और उससे जाके कहो मैं आंखें इसलिए दे रही हूं कि जिस औरत की आंख की खूबसूरती एक आवारा नौजवान के आंखों को जग जाए, एक औरत के आंखों को एक नौजवान आवारा किस्म का अजनबी शख्स पसंद कर ले, वो आंखें कियामत के दिन कभी अल्लाह की दीदार से मुशर्रफ नहीं हो सकती। मैं इन आंखों से अल्लाह को कियामत के दिन देखना नहीं चाहती जिस आंखों पर कोई नौजवान आशिक हुआ है। अल्लाह कहीं कियामत के दिन ये ना कह दे, ऐ राबिया तुम तो बड़ी जाहिदा थी, तुम तो बड़ी आबिदा थी, तुम तो बड़ी परहेजगार और बड़े तख्वे के आला मरातिब पर थी, मगर तुम्हारे जिस्म पर एक हिस्सा ऐसा है जिस पर एक नौजवान अपनी जुनून की नजर से, अपने ख्वाहिश की नजर से, अपनी लज्जत नफ्स की नजर से देखा था, ऐसी आंख से तुम्हारी मेरी दीदार से मुशर्रफ नहीं हो सकती। अगर अल्लाह ये कहकर अपने सामने हिजाब या पर्दा डाल दे तो मेरी जिंदगी की सारी मुजाहदे बेकार हो जाएंगी। सोच कहां तक है उनकी, ये खवातीन हैं, ये औरतें हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला कयामत के दिन अपने दीदार का एक मंजर रखा है। तो मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, ये एक बहुत बड़ा बेहयाई का रास्ता है बेपर्दा होना। आप यहां के इलाके को देखिए, अक्सर औरतें बाहर रहती, शाम होती पलंग बाहर रहता, पूरे काम बाहर करती, इससे क्या होता हम समझ रहे हैं, लिबास कैसा है, कितना लिबास है, बाल तो पूरे बिखरे हुए रहते। अक्सर माहौल यह है मुसलमान की औरत दहलीज पर बैठ सकती है, वो जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाली हो, वो जो कुरान पर ईमान रखती हो, जिनके इस्लाम के तारीख में ऐसी ऐसी खवातीन गुजरी हैं जिन्होंने किसी अजनबी मर्द के देखने पर आंखें निकाल कर दे दी हो, ऐसी खवातीन की तारीख रखने वाली खातून क्या अपने दहलीज से बाहर बगैर पर्दे के निकल सकती है? क्या कोई मर्द जिसके अंदर गैरत हो, जिसके अंदर इस्लाम की अहमियत बाकी हो, जिसके अंदर ईमान की लज़्ज़त बाकी हो, जो कुरान पर ईमान रखता हो, जिसको दीन की नेमत का कोई एहसास हो, ऐसा मर्द कभी अपने बीवी को या अपनी बेटी को या अपनी बहन को जरा बराबर भी पर्दे से खारिज होना पसंद नहीं करता। अल्लाह मुसल्ले पर उस खातून को बेपर्दा होने नहीं दे रहा है, हम कैसे बेपर्दा उसको कर सकते हैं? मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, ये एक बहुत बड़ा अलमिया है सारी इंसानियत पर। यहूदियत जो छा रही है, उन्होंने जो प्लान बनाया मुसलमानों की ईमान को कमजोर करने का, उसका उनको एक ही रास्ता मिला, वो बेहयाई है। उसका आगाज बेपर्दगी से है। कोई भी खातून कोई गलती की है, कोई भी नौजवान गलती किया है, आप तहकीक करके दीजिए, मैं कुरान और हदीस के सामने उसके रोशनी में दावा कर रहा हूं, उसका आगाज बेपर्दगी से होगा। बेपर्दगी ही से ये लव अफेयर्स चलेंगे, आपस में नाजायज ताल्लुकात बनेंगे, जितने भी बुराइयां आगे बढ़ेंगी बेहयाई की, उस सब की जड़ बेपर्दगी है, इसको कोई ठुकरा नहीं सकता। तो दोस्तों, हमें चाहिए कि हम इसमें हर एक शख्स इज्तिमाई तौर पर करने की जरूरत नहीं है, मुख्तसर काम है, हर एक अपने घर को महफूज कर ले और अल्लाह से दुआ करे उन पाकीज़ा ख़वातीन के लिए। बोलने के लिए मेरा मजमून बहुत था, आधा भी नहीं हुआ, वक्त हो गया। हमें चाहिए कि हम अपने घर के हद तक कम से कम इसको महफूज कर ले, ताकि अल्लाह तबारक होता इस अमल के तुफैल ही हमारी बख्शीश फरमाए। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ, जो कुछ कहा गया सुना गया अमल की तौफीक अता फरमा, हमारे हाल पर रहम फरमा, बेहयाई से हमें महफूज फरमा। तुझे वास्ता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।